नी आपके टक टक कर रहे हैं और बहुत समय से आपको खड़े होकर चलने में भी दिक्कत आ रही है। घुटनों में आपको आवाज़ आ रही है, ये कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। घुटनों में आवाज़ आना नॉर्मल है। आवाज़ के साथ साथ आपको उठने में, चलने में जब दर्द हो रहा है, तभी आपको अपने घुटने का एक्सरे कराना है, ताकि आपको डॉक्टर से कंसल्ट करके ये बताया जा सके कि घुटने में कहीं आर्थराइटिक चेंजेस या डिजेनरेटिव चेंजेस तो नहीं आ रहे हैं। आप भी अपने नीज़ के पेन को इग्नोर ना करें और जल्द अपने डॉक्टर को दिखा करके कंफर्म करें कि आपको अर्ली आर्थराइटिस के स्टेजेस तो नहीं स्टार्ट हो गए, ताकि वो आपको प्रॉपर एक्सरसाइजेस गाइड करके आगे हेल्प कर सकें। इसमें बहुत सिंपल से प्रोटोकॉल्स होते हैं जिनको आप घर पे फॉलो कर सकते हैं और बिना किसी दवा के या बिना किसी ऑपरेटिव मेजरमेंट के आप ठीक हो सकते हैं।